القرآن العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم ليس شيء أكرم على الله من الدعاء رواه الترمذي أو كما قال عليه الصلاة والسلام نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے کتنی تسکین واپس آئے تیرے نام کے ساتھ نیند کانٹوں پہ بھی آ جاتی ہے آرام کے ساتھ ہر دم اللہ اللہ کر نور سے اپنا سینہ بھر جیے دوست کا ہو کر جی اور مرے دوست کا ہو کر مر ہر دم اللہ اللہ کر اللہ اللہ کے سا پیارا پیارا نام ہے عاشقوں کا مینا اور جام ہے جانتے دی میں نے ان کے نام پر عشق نے سوچا نہ کچھ انجام پر دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے یوں فرمایا سکون جو ملتا ہے اطمینان جو ملتا ہے جس کے لیے آج پوری دنیا پریشان ہے اس کے لیے سکون چاہیے اطمینان چاہیے اس کے لیے آج پوری دنیا پریشان ہے اور اس کو تلاش کر رہے پیسوں میں چیزوں میں بنگلوں میں گاڑی میں اچھے موبائل میں اچھے کپڑے میں اپنے بچوں کو انگریزی پڑھانے میں حالانکہ اس میں سکون نہیں ہے پھر سکون کہاں ہے فرمایا کہ سکون اللہ کی یاد میں ہے اللہ کے ذکر میں ہے صحابہ کرام اللہ کا ذکر کرتے تھے تابعین اللہ کا ذکر کرتے تھے تبع تابعین اللہ کا ذکر کرتے تھے حضرت خواجہ صاحب پیران پیر بایزید بستامی جنید بغدادی فزید بن قیاض بشر حافی حضرت بابا فرید الدین گنجشکر حضرت بابا فرید الدین عطار حضرت خواجہ دانا صاحب حضرت جی مولانا الیاس صاحب یہ جتنے بھی اللہ والے گزرے یہ سب بہت زیادہ اللہ کا ذکر کرتے تھے کیونکہ قرآن کریم میں منافقین کی جو علامت بیان فرمائی اس میں ایک علامت یہ بیان فرمائی کہ منافقین لوگ ہیں نا یہ اللہ کا ذکر بہت تھوڑا سا کرتے ہیں منافقین لوگ اللہ کا ذکر بہت کم کرتے ہیں اللہ پاک ہمیں معاف فرمائے ہم بھی اللہ کا ذکر بہت کم کرتے ہیں ہمیں سکون بھی چاہیے ہمیں اطمینان بھی چاہیے ہمیں زندگی میں بہاریں بھی چاہیے ہم چاہتے ہیں کہ ہماری پریشانیاں دور ہو جائے وہ دور کیسے ہوگی فرمایا وہ سکون سے ہوگی وہ اطمینان سے ہوگی میں نہیں کہتا اللہ کا قرآن کہتا ہے ادا اے لوگوں سنو خبردار ہو جاؤ ذکر اللہ کی تطمئن القلوب صرف اور صرف اللہ کی یاد ہی سے دلوں کو اطمینان ہوتا ہے یہ اللہ کے قرآن کا فیصلہ ہے کہ سکون ملے گا اللہ کے ذکر سے ملے گا دیکھو اللہ پاک نے دل تو دیا ہے سکون اپنے پاس رکھ
देगा, हमारी जिंदगी में बहारें आएगी। एक सहाबी हमारे नबी अलैहिस्सलाम के पास आए, आकर फरमाया कि प्यारे नबी जी, मैं वीवीआईपी बनना चाहता हूँ। क्या फरमाया? मैं खुसूसियत चाहता हूँ, मैं वीवीआईपी बनना चाहता हूँ। आका ने फरमाया, कसरत से अल्लाह का जिक्र किया कर, अल्लाह तुझे वीवीआईपी बना देगा। जितने अल्लाह वाले आप उनको देखो, उनकी लाइफ वीवीआईपी गुजरी। वजह फरमाया, मैं जिक्र और कर देते, फिर आलिम हो, गैर आलिम हो, शहर के रहने वाले हो, देहात के रहने वाले हो, अरब के रहने वाले हो, अजम के रहने वाले हो, अल्लाह का जिक्र ये दिलों के लिए शिफा है। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिक्रुल्लाह की शिफाउल कुलूब, और अल्लाह का जिक्र जो है ना, ये बहुत बड़ी चीज है। वल जिक्रुल्लाह अकबर, अल्लाह इसमें तफसीर का सहला है, अकबर जो है बहुत बड़ी चीज पर बोला जाता है, इसकी अल्लाह के जिक्र की बड़ी अहमियत है। अच्छा, अल्लाह का जिक्र कितना करें? फरमाया कि जुमा की 2 रकात नमाज, जोहर की 4 रकात फर्ज की बात कर रहा हूँ, असर की 4 रकात फर्ज। ध्यान ज्यादा लग रहा है, 6 पढ़ने? फरमाया ना ना ना, आज थोड़ी सी सुस्ती आ रही है, तो जोहर की 4 की जगह 2 पढ़ने? फरमाया ना ना ना, हर चीज की हद बयान फरमाई, हुदूद और कुयूद बयान फरमाई। रोजा कब से शुरू करें और कब से खत्म करें, उसको बयान फरमाया। ज़कात कितनी अदा करें, उसको बयान फरमाया। हज जिंदगी में कितनी मर्तबा फर्ज है, उसको बयान फरमाया। अल्लाह के जिक्र की बारी आई ना, मैदान खुला छोड़ दिया। अल्लाह का कुरान कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ज़िक्रुल्लाह, ए ईमान वालों, तुम अल्लाह का जिक्र करो। अल्लाह जी कितना जिक्र करें? फरमाया, ज़िक्रन कसीरा, बहुत ज्यादा जिक्र करो, जिक्र की कोई हद ही नहीं, अल्लाह की कोई हद नहीं। फरमाया, अल्लाह के जिक्र की भी कोई हद नहीं, बहुत ज्यादा जिक्र करो। यूं फरमाया, तुम अल्लाह का जिक्र कसरत से करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। वज़्कुरुल्लाह कसीरा लअल्लकुम तुफ्लिहून, अल्लाह के जिक्र की बड़ी अहमियत है। मौलाना, ये रमजान में सुकून बहुत मिलता है, अच्छा बहुत लगता है, इत्मीनान बहुत लगता है। हाँ, लगेगा ना, जब 5 वक्त की नमाज पढ़ेंगे, तरावी पढ़ेंगे, रोजा रखेंगे, कुरान शरीफ पढ़ेंगे, तो क्यों सुकून नहीं मिलेगा? अल्लाह वालों को 12 महीने सुकून मिलता है, अल्लाह वालों को पूरे 12 महीने अच्छा लगता है। उनकी हर रात ईद की रात जैसी होती है, उनका हर दिन ईद के दिन जैसा होता है। अरे, जो कदर ही ना करे उसके लिए क्या शबे कदर है, जो कदर करे उसके लिए हर रात शबे कदर जैसी है। कदर करने वालों की जरूरत है। हाँ, शबे कदर रमजान में 1 दफा होती है, पूरा साल 1 दफा होती है, साल में 2 दफा शबे कदर आती है। अल्लाह हमें शबे कदर नसीब फरमाए और अल्लाह हमें अमल की तौफीक नसीब फरमाए। पूरे 11 महीने में शबे कदर 1, रमजान में 1, साल में 2 मरतबा, ज्यादातर 21वीं रात, 23, 25, 27, 29 दात रातों में ज्यादा होती है, वरना पूरे रमजान में घूमती रहती है। अल्लाह वालों ने रमजान की पहली रात में भी देखा शबे कदर को। अब शबे कदर 1 मिल जाए ना, तो बहुत बड़ी आखिरत की तैयारी हो जाए। हमें दोनों शबे कदर मिल जाए, इसका कोई आसान तरीका, इसका कोई आसान फार्मूला? फरमाया, ईशा की नमाज जमात के साथ और फजर की नमाज जमात के साथ। जो शख्स ईशा की नमाज जमात के साथ पढ़ता है, उसे आधी रात इबादत का सवाब मिलता है, और जो फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ता है, उसे दूसरी आधी रात इबादत का सवाब मिलता है। हदीस शरीफ का मजमून बयान कर रहा हूँ। तो ईशा की नमाज जमात के साथ, फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ दी, गोया पूरी रात हमें इबादत का सवाब मिला। अगर दोनों शबे कदर हासिल करनी हो, आसान तरीका यह है, पूरा साल ईशा की जमात के साथ, फजर की जमात के साथ। और जो ईशा और फजर जमात के साथ पढ़ता है, देखा गया जोहर असर मगरिब पढ़ना उसके लिए आसान हो जाता है, उसका दिल गवारा नहीं करता कि यार तू रात में नींद में से उठ के आया, तूने मीठी नींद को कुर्बान किया, अल्लाह की मोहब्बत को आगे रखा, अल्लाह के ताल्लुक को आगे रखा, और तुझे कब्र की मीठी नींद याद रही, तूने कयामत के
दिन को याद रखा और अल्लाह के हुक्म को तूने वेलकम कहा, अल्लाह के हुक्म को तूने सीने से लगाया, सिर्फ ऐसा नहीं हुआ कि तुझे बड़ी शादी में कंकोत्री देकर बुलाया गया तो तू गया और सुबह में अल्लाह ने बुलाया तो तू ना आया, ऐसा नहीं हुआ। चूंकि तेरे सामने अल्लाह की अजमत, अल्लाह की ताकत, अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह की किबरियाई, अल्लाह की बड़ाई, ये तेरे सामने है। तारीफ उस खुदा की जिसने जहां बनाया, कैसी जमीन बनाई, क्या आसमान बनाया। फरमाया कि अपने अल्लाह को पहचानो, अपने अल्लाह की ताकत को पहचानो, अपने अल्लाह की कुदरत को पहचानो, अपने अल्लाह की वहदानियत को पहचानो। एक औरत अपने शोहर को पहचानती है, छोटे बच्चे अपने माँ बाप को पहचानते हैं। अफसोस अफसोस, हम इतने बड़े हो के अपने अल्लाह को नहीं पहचानते। बेशक रमजान में रहमतें बहुत होती है, रमजान की रहमतें बहुत, रमजान की रहमतों की मिसाल समंदर जैसी और 11 महीनों की रहमतों की मिसाल कतरों जैसी। हालांकि 11 महीने भी बहुत होती है, समझाने के लिए कह रहा हूं कि रमजान में कितनी ज्यादा होती होगी। अव्वलुहा रहमा, रमजान का पहला अशरा रहमत का जो अभी ग्रुप में खत्म हो जाएगा, आज पहला अशरा मुकम्मल हो जाएगा। इसलिए फरमाया कि पहला अशरा रहमत का है, उसमें ये पढ़ते रहे, रब्बिग़फिर वरहम वअंत खैरुर राहिमीन, ये पढ़ते रहे। दूसरा अशरा वऔसतुहा मग़फिरा, दूसरा अशरा मग़फिरत का है, उसमें इस्तिग़फार करते रहे, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन वअतूबु इलैही। तीसरा आशरा आज से आजादी का है, उसमें ये पढ़ते रहे, अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवुन करीम तुहिब्बुल अफ्वा फ़ाफ़ु अन्ना या करीम। रमजान का महीना बड़ा मुबारक महीना है, दिनों में जुमा का दिन अफजल, रातों में शबे कदर और अरफात की रात अफजल, और महीनों में रमजान का महीना अफजल। उलमा फरमाते हैं इंसान जैसा रमजान गुजारता है, अल्लाह वैसा पूरा साल गुजारने की तौफीक अता फरमाते हैं। इसलिए यूं फरमाया कि रमजान को वसूल करो। अरे कैसे वसूल करें? फरमाया दिन में रोजा रखो, रोजे पे क्या मिलेगा, ज़कात पे ये मिलेगा, हज पे ये मिलेगा। माँ बाप को मोहब्बत की नजर से देखो तो एक हज का सवाब या एक उम्र का सवाब, तो रोजे पे क्या मिलेगा। अल्लाह फरमाते हैं कि रोजा मेरे लिए है और मैं खुद रोजे का बदला हूँ, रोजे पे तो अल्लाह मिल जाएगा। रोजा क्या सिखा रहा है? फरमाया रोजा तकवा सिखा रहा है, लअल्लकुम तत्तकून। रोजे क्यों रखवाए जा रहे हैं? फरमाया रोजे रखो ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। तकवे वाले रोजा ना रखे? फरमाया ना ना ना, वो भी रखे, रोजा रख रहे हैं। और कैसा अल्लाह का डर नसीब होता है रोजे में। अरे अगर किसी को जब्त देखना हो तो मुसलमानों का देखो, कुल्ली करते हुए भी पानी नहीं पीता, कुल्ली करते हुए थोड़ा सा पानी पीने कौन देखता है? कोई देखता है दुनिया वाला? नहीं। फिर क्यों नहीं पीता? अगर अल्लाह देखता है। दोपहर में 2:30 बजे का वक्त है, मजदूरी करके आया है, चिलचिलाती धूप है, पसीने में शराबोर है और फ्रिज किसी काम से खोला हुआ है, बेटा कह रहा है अबू पानी पी लो ना, आपके ऊपर पसीना है ना बेटा, रोजा है। अबू कौन देखता है? अल्लाह देखता है, अल्लाह देखता है। ये सिखाया जा रहा है रमजान में। ये सिर्फ रमजान के लिए नहीं है कि अल्लाह देखता है, पूरा साल अल्लाह देखता है। जिंदगी उसकी फरमाबरदारी वाली गुजारो, अपनी लाइफ को चेंज करो, अपनी लाइफ स्टाइल को चेंज करो। ये रमजान इंकलाबी रमजान हो। कैसा रमजान? रमजान गया और ये आदमी जो है ना, पहले मस्जिद में नहीं दिखता था, मस्जिद में नजर आने लगा। ओहो, हज कबूल हुआ कि नहीं, क्या करे? फरमाया हज के आने के बाद देखो जिंदगी चेंज हुई, तो इसका हज बड़ा अच्छा गुजरा। जिंदगी के कई रमजान आए, रमजान आए हमने कुरान उठा लिया, रमजान आए हमने मस्जिद को आबाद कर लिया, रमजान आए हमने तरावी पढ़ लिए, रमजान आई हमने रोजे रख लिए, रमजान आए हमने दुआओं के लिए हाथ उठा लिए। अल्लाह भी बड़ा मेहरबान हो गया, सुकून इत्मीनान और अमन अमान की दौलत से मालामाल कर दिया। रमजान गई, हम अल्लाह को भूल गए, अल्लाह ने भी सुकून छीन लिया, परेशान कर दिया और हम बेचैन हो गए, ताप गए। अब दो काम बनाने जा रहे, चार काम बिगड़ रहे, चार काम बनाने जा रहे, आठ काम बिगड़ रहे, क्या हुआ? अल्लाह के भूलने वालों का अंजाम ऐसा ही होता है। अल्लाह सिर्फ रमजान का रब नहीं है,
कुरान सिर्फ रमजान की किताब नहीं है, कुरान की बड़ी अहमियत है। रमजान तो प्रैक्टिस करवाने के लिए आया, हमारी जिंदगी में सिर्फ माहौल का दिन ना हो कि रमजान आया तो हम अल्लाह वाले, और 11 महीने फरमाया हम दुनिया वाले, वरना परेशान हो जाओगे, बेचैन हो जाओगे। अरे कौन परेशान होना चाहता है, कौन बेचैन होना चाहता है? तरह तरह के मसलों में फंसते चले जाओगे, फैमिली मैटर, बच्चों का मैटर, आसपास का भाई भाई के झगड़े, भाई बहन के झगड़े, माँ बाप के साथ दूरी, माँ बाप के साथ मगजमारी। अल्लाह की तरफ आ जाओ, अल्लाह की तरफ रुजू करो, तो रोजे पे क्या मिलेगा? फरमाया रोजे पे अल्लाह खुद मिलेगा। और रमजान में बहुत बड़ा सेल लगा हुआ है, फरमाया दफन का सवाब फर्ज के बराबर और फर्ज का सवाब 70 फर्जों के बराबर। अल्लाह हू अकबर कबीर। नफल का सवाब फर्ज के बराबर, हालांकि फर्ज का सवाब बहुत ज्यादा होता है, और एक फर्ज का सवाब फरमाया 70 फर्जों के बराबर। कोशिश करो तहज्जुद न छूटे, इशराक न छूटे, चाश न छूटे, अव्वाबीन न छूटे। अल्लाह वाले पूरा साल एहतमाम करते हैं, एक दिन तहज्जुद छूट जाए तो बेचैन हो जाते हैं, उनको अल्लाह के साथ ताल्लुक है ना, बेचैन हो जाते हैं। हम कम से कम रमजान में तो पढ़ जाए और इसकी नियत करें कि इंशाल्लाह पूरा साल मैं तहज्जुद पढ़ूंगा, इशराक पढ़ूंगा, चाश पढ़ूंगा, अव्वाबीन पढ़ूंगा। और तरावी का हर सजदा मजे ले लेकर करो, जिस तरह आइसक्रीम की हर चम्मच मजे ले लेकर खाते हो ना, फरमाया तरावी का हर सजदा मजे ले लेकर करो। तरावी एकदम खुशी से, हर सजदे पे अल्लाह का कुर्ब मिलेगा, 40 रकात 60 सजदे, कितना अल्लाह का कुर्ब मिलेगा, कितना हम अल्लाह के करीबी होंगे, कितना हमें अल्लाह का ताल्लुक नसीब होगा। तरावी पर तो अल्लाह बहुत इनाम अता फरमाने वाले, तरावी को बोझ न समझो। मौलाना तरावी में ध्यान नहीं लगता है तो क्या करें? फरमाया इफ्तारी में कम खाए, ये कसम न खा लो कि जितनी चीजें इफ्तारी में है ना सब खत्म करके उठेंगे, ये कसम न खाओ, जरूरी नहीं है सब खत्म कर लो, ये खत्म करोगे ना तो इफ्तारी में तो बहुत दूर की बात है, मगरिब में रकात चली जाएगी। बकदरे टेस्ट थोड़ा सा पानी तो हर चीज एक साथ कोई ग्लास मत पियो, वरना बदा से शुरू हो जाएंगे मगरिब से। तरावी तो पहाड़ जैसी लगेगी, पहाड़ जैसी। दो ग्लास की प्यास है तो क्या करें? कोई बात नहीं, खजूर खा के आधा ग्लास पियो, 5 मिनट के बाद आधा ग्लास पियो, एक ग्लास हुआ, मगरिब की नमाज पढ़ के एक ग्लास पियो, इस तरह दो ग्लास, एकदम पेट खाली है और उस पर आपने एकदम पानी रख दिया अंदर, फरमाया सुस्ती आ जाएगी। थोड़ा सा कम खा लो, रमजान में कम खाओ, फिर मगरिब तक खा ले, मगरिब बाद खाना बहुत बेहतर है, हाँ पूरा साल तो बहुत बेहतर है। जब ईशा पढ़नी हो, वितर पढ़नी हो, सुन्नत पढ़नी हो, फिर तो मगरिब बाद खा लो, लेकिन ईशा के बाद तरावी पढ़नी हो अब मगरिब बाद मत खाओ, अब ईशा के बाद खाओ, क्योंकि हमें तरावी क्वालिटी वाली पढ़नी है, हमें बोर समझ के नहीं पढ़नी है। थोड़ा सा हल्का फुल्का फ्रूट खा लो मगरिब बाद, रचाई वगैरह पी लो। ये मैं इसलिए कह रहा हूं ताकि हम बशाशत के साथ आए, ऐसा नहीं चाल चलाओ लोग कर रहे हैं हम भी कर रहे हैं, ऐसा नहीं होना, मामला अल्लाह के साथ, किसी दुनियादार आदमी के साथ नहीं, दुनिया वालों के साथ नहीं। तो अल्लाह जो बड़े बारीक भी हैं और बड़े गफूरुर रहीम हैं, अपने बंदों की इबादत को देख के बहुत खुश होते हैं। सहाबाए किराम तीन चीजों में, सहाबाए किराम फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम के मामूलात में हम तीन बातों में इजाफा महसूस करते हैं रमजान में। नंबर एक, आपकी इबादत बहुत बढ़ जाती है, इबादत, अल्लाह करे हमारी भी इबादत बढ़ जाए। नंबर दो, आपकी सहाबत बहुत बढ़ जाती, हालांकि हमारे नबी तो 11 महीने बहुत इबादत करते थे, हत्ता यतवर्रमत कदमा, कितनी इबादत करते थे कि आपके कदमे मुबारक पर वरम आ जाता था, पैर सूज जाते दोनों पैर, हालांकि आप बख्शे बख्शाए हैं। साहब अल्लाह वालों के सरदार कौन? तो कहा हमारे नबी। सब वलियों के सरदार कौन? तो कहा हमारे नबी। अल्लाह के बाद मर्तबा किसका? तो कहा हमारे नबी का। हर वक्त अल्लाह की याद में रहने वाले, उम्मत की फिक्र में रहने वाले। कुरान आप पर नाज़िल हुआ, अल्लाह कुरान में खुद आपकी तारीफ कर रहा है, उसके बावजूद लंबी लंबी रकात, लंबे लंबे सजदे, लंबा लंबा रुकू, कदम मुबारक पर वरम आ जाता था, सूझ जाता। और हम तो गुनहगार है, हमें तो कितनी इबादत करें, तो हम रमजान में इबादत पे जुस्तजू करें। अरे दुनिया के खातिर तो बहुत थके यार, पैसों के खातिर बहुत थके, चीजों के खातिर बहुत थके, हमारे घर में शादी आई तो हम बहुत थके, थोड़ा सा अल्लाह के लिए
खुशी की बात है, साधन की बात है। पैर दुखते अच्छा है ना, दुख रहे अल्लाह के लिए दुख रहे हैं ना। आज तक तो दुनिया के खातिर दुख है, अभी अल्लाह के लिए दुख रहे। बोला था गर्मी के रोजे, हाँ घबराओ मत, इंशाल्लाह इस गर्मी की बरकत से अल्लाह जहन्नम की गर्मी से बचाएगा। अरे प्यास बड़ी शिद्दत की लगती है, हाँ अल्लाह कयामत की प्यास से बचाएगा। इस भूख की बरकत से अल्लाह कयामत की भूख से बचाएगा। रोजे अच्छे रखो, फरमाया कि तरावी जो है ना वो अच्छी तरह पढ़ो, तरावी का हर सजदा मजे दे लेकर करो, अपनी इबादत को बढ़ाओ, रमजान में सखावत को बढ़ाओ, दिल खोल के खर्च करो। मौलाना हमारे पास कुछ है ही नहीं, हमारे पास तो सिर्फ 100 रुपए, आपको क्या बताए। कोई बात नहीं, 1 रुपया तो खर्च कर, आपको कहां कहा जा रहा है कि 1 लाख खर्च करो। अपनी तलब तो बता अल्लाह को, अपनी तलब तो बता, तुझे अल्लाह के पास जाना है। और रिस्क देने वाली जात अल्लाह की है, वो देख के खुश होता है। तू किसी गरीब को देख के अपनी तलब तो अल्लाह को बता, 1 रुपया खर्च कर, 25 पैसे कर, कुछ तो कर। 1 25 पैसे की चॉकलेट लेके किसी गरीब के बच्चे को दे दे यार, अपनी तलब तो बता, कुछ तो कर। तेरी जो हैसियत है उसके मुताबिक कुछ तो कर। हमारे नबी तो वैसे बड़े सखी थे, रमजान में सखावत का दरिया बह जाता, और हमारे नबी मुनाजात करते थे अल्लाह से, बहुत ज्यादा दुआएं करते थे, क्रिया वसारी करते थे, रोते थे।